दोस्तों, ये पागल लड़का मजे से अंडों से खेल रहा होता है, तभी लड़की वीडियो देख जल्दी से लड़के के पास भाग कर आती है और उसे एक वीडियो दिखाने लगती है जिसमें दिखाया जा रहा होता है अंडे में बेकिंग सोडा डालकर उसमें कलर वाले पानी को डालेंगे तो लाल झाग निकलता है। मेरी तरह इन दोनों को भी इस वायरल वीडियो पे जरा भी यकीन नहीं होता और ये इसी चीज का पर्दाफाश करने के लिए ये लड़का एक ग्लास में अंडे को फोड़ लेता है और उसमें बेकिंग सोडा डालकर उसको मिक्स कर लेता है। उसके बाद एक ग्लास में पानी को डालकर उसमें कलर को भी मिक्स कर देता है और पानी को अंडे के अंदर डाल देता है। पर क्या सच में वीडियो में दिखाएं अनुसार होगा? उसे देखने से पहले आप दूध और शराब में से क्या पीना पसंद करेंगे? दूध को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। याद रहे, ये काम सिर्फ वही करेगा जो दूध को पसंद करता है, कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। कृपया बेवड़े इस वीडियो से दूर रहें। जैसे ही अंडे में कलर को मिलाते हैं तो लाल झाग निकलने लगता है।